नमस्कार, बड़ी बहस मध्य प्रदेश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कीर्तिमान सिंह। किडनी संक्रमण की वजह से मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। आज 2 और बच्चों की मौत किडनी फेल होने की वजह से हो गई है। ऐसे में अब प्रदेश में 20 बच्चों की मौत किडनी फेल होने की वजह से हो गई है। छिंदवाड़ा में 17 तो पांडुर्णा में 1 और बैतूल में 2 बच्चों की मौत से स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। उधर प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव इस मामले पर पूरी तरह से गंभीर हैं और हालातों की पल पल की जानकारी ले रहे हैं, साथ ही अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। और इसी कड़ी में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि किडनी संक्रमित बच्चों के उपचार के लिए संपूर्ण खर्च राज्य सरकार की ओर से वहन किया जाएगा। छिंदवाड़ा और बैतूल जिले के बच्चों का इलाज नागपुर के चिकित्सा संस्थानों में हो रहा है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि किडनी संक्रमण से प्रभावित बच्चों का अच्छे से अच्छा उपचार हो, इसके लिए आवश्यक व्यवस्थाएं की गई हैं। नागपुर के शासकीय मेडिकल कॉलेज सहित एम्स अस्पताल, कलर्स अस्पताल, न्यू हेल्थ सिटी अस्पताल और गेटवेल हॉस्पिटल में बच्चों का इलाज जारी है। छिंदवाड़ा और बैतूल के कलेक्टर बच्चों के परिवारों से लगातार संपर्क में हैं और उन्हें जरूरी सहायता दी जा रही है। भोपाल से भी बच्चों के इलाज और स्वास्थ्य लाभ की नियमित जानकारी प्राप्त की जा रही है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने 9 बच्चों के इलाज के लिए पूरी राशि प्रभावित परिवारों को उपलब्ध करवाने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव के निर्देश पर कलेक्टर छिंदवाड़ा ने नागपुर में उपचार करवा रहे बच्चों की सहायता के लिए 3 दल गठित किए हैं। इन दलों में कार्यपालक मजिस्ट्रेट सहित एक विशेषज्ञ चिकित्सक को दायित्व दिया गया है। तीनों दल प्रभावित परिवारों से लगातार संपर्क में हैं और ताकि किसी तरह की कोई समस्या न हो। आज इसी मुद्दे पर विस्तार से बातचीत होगी। चर्चा के लिए कुछ मेहमान भी जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले जरा बयानबाजी सुनिए। इस मामले में बहुत ही गंभीर घटना इसको मानती है और इसमें कोई भी कसर दोषियों को या जहां कहीं भी कमी हुई है, लापरवाही हुई है, कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने में सरकार कोई भी संकोच नहीं करेगी। सर, 2 कप सिरप और है जो अमानत पाए गए हैं, गुजरात की कंपनी है, उसको लेकर उसको भी बैन कर दिया। सर, कांग्रेस आरोप लगा रही है, सवाल खड़ा कर रही है कि जो कप सिरप है उसको लेकर प्रॉपर तरीके से जो अमानत नहीं है, मध्य प्रदेश सरकार काफी समय से पर कार्रवाई नहीं कर रही थी। अब देखिए, ये घटना हो गई तो अभी तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, हमें ये स्वीकार करना पड़ेगा। जहां तक सरकारी दवाइयों की सप्लाई का सवाल है, ये कोई भी दवाई हमारे गवर्नमेंट सप्लाई में नहीं है और ये दवाई किस प्रकार से यहाँ पर आई है उन सबकी जांच हो रही है। जो इसमें संबंधित अथॉरिटीज हैं उन्होंने इसको समय पे चेक क्यों नहीं किया, ये सब चीजों पर हम लोग बहुत गंभीरता से किस पर काम कर रहे हैं। केंद्र सरकार ने गाइडलाइन जारी की थी सर कि 5 साल से 4 साल से कम बच्चों को कप सिरप जो है नहीं दिया जाना चाहिए, उसको लेकर क्या राज्य सरकार उसको पालन करेगी? कल जो एसोसिएशन ऑफ पीडियाट्रिक्स डॉक्टर्स का एक है, इसमें उसकी बैठक की थी और सभी को ये बताया गया है कि ये बहुत भारत सरकार की ऐसी एडवाइजरी है जिसका पालन करना सबकी जिम्मेदारी है। इसलिए न सिर्फ आप लोग बल्कि नीचे तक आपके जितने भी पीडियाट्रिशियन है, बच्चों के जितने भी डॉक्टर हैं, उनको ये कहें कि जो सिरप होता है उसमें लेवल होता है और उसमें लेवल पे लिखा होता है कि 4 साल से कम बच्चों को ये नहीं देना है। यदि कोई ऐसा सिरप आता है जिसमें ये लेवल नहीं है तो ये मानिए कि वो कंपनी सही नहीं है और किसी भी तरीके से उस प्रकार की दवाइयों का उपयोग ना हो, ये सुनिश्चित करना डॉक्टरों की भी जिम्मेदारी है और हमारे जो ड्रग कंट्रोलर हैं, जितने भी हमारे ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं, इन सब की जिम्मेदारी है कि इस प्रकार की दवाएं यदि किसी मेडिकल शॉप में है तो उसका पता लगाएं, उस पर कानूनी कार्रवाई करें। देखिए, जो भी एक्शन लिए जाते हैं कि वहाँ पे उस समय जो घटनाक्रम हुआ है उसको देखते हुए लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने भी एक्शन लिया है और स्टेट से भी वो एक्शन लिया गया है और टेस्ट में वो फेल हुए हैं फिर बाद में, तो लोकल स्तर पे तो उसको बैन किया गया था। टोटल अभी हमने जितने भी सैंपल लिए हैं, 19 दवाओं के सैंपल लिए थे, उसमें से 3 अमानक दवाएं निकली हैं। कोल्ड ड्रिफ्ट को पहले बैन किया जा चुका है, कल रिलाइफ और रेस्पी फ्रेश टिया, इन 2 दवाओं को और बैन किया है और इनकी पूरी ट्रेसिंग और जब्ती की कार्रवाई सब जगह चल रही है। इसके साथ ही जो मेडिकल एसोसिएशन है, तमाम डॉक्टर प्रवीण सोनी के समर्थन पे मैदान में उतर चुके हैं। उनका ये कहना है
कि डॉक्टर की क्या गलती, क्योंकि आपने अभी जिस प्रकार से कहा कि डॉक्टर की सलाह से ही दवाई लीजिए, तो डॉक्टर ही तो वो दवाई लिख रहे हैं, उसी की वजह से तो किडनी फेल हुई है। अब ये अभी क्योंकि इस पे केस पूरा हो चुका है और इनको आरोप पत्र में पूरा विवरण उससे दिया जाएगा। तो कब सिरफ का कहर दवाई बनी जहर। किडनी फेल होने से बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ गया है। किडनी फेल होने से अब तक कुल 20 बच्चों की मौत हो गई है। अब तक कहर बरपा दिया इस सिरप ने। छिंदवाड़ा में अब तक 17 बच्चों की मौत की पुष्टि हुई है। केवल छिंदवाड़ा में 17 बच्चे, वहीं पांडुना में एक, बैतूल में 2 बच्चों की मौत हो चुकी है। किडनी संक्रमण ने आज 2 बच्चों की और जान ले ली है, जो बच्चे मौत और जिंदगी के बीच में जूझ रहे थे। छिंदवाड़ा कप सिरप कांड मामले में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एक्शन लिया है। किडनी संक्रमण से प्रभावित बच्चों का इलाज सरकार कराएगी, सीएम ने निर्देश दिया है, घोषणा की है। बच्चों के उपचार का पूरा खर्च शासन की ओर से वहन किया जाएगा। नागपुर के अस्पतालों में की गई है बच्चों के इलाज की व्यवस्था। और ये मुख्यमंत्री ने कहा, छिंदवाड़ा बैतूल के कलेक्टर बच्चों के परिजनों के संपर्क में। मुख्यमंत्री ने कहा, प्रभावित बच्चों के इलाज की जानकारी नियमित ली जा रही है और मुख्यमंत्री खुद इस मामले में मॉनिटरिंग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने जिला प्रशासन को निर्देश दिए हैं। 9 बच्चों के इलाज के लिए पूरी राशि प्रभावित परिवारों को दी गई है। ये मुख्यमंत्री ने कहा कि ग्राउंड जीरो पर उतर करके अधिकारी मदद करें और इलाज की समुचित व्यवस्था के लिए अधिकारियों, डॉक्टरों की टीम तैनात की गई है और समिति गठित की गई है जो इस मामले में जांच करेगी और मदद के लिए लगातार शासन को रिपोर्ट भेजेगी। कार्यपालिक दंडाधिकारी और डॉक्टर की संयुक्त टीम भी तैनात की गई है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज पीड़ित परिवार से मुलाकात करने पहुंचे थे, तस्वीरें आपको दिखा रहे थे। और इस मामले में मुख्यमंत्री ने स्पष्ट तौर पर अधिकारियों को कहा है कि एक्शन होगा और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो बच्चे प्रभावित हैं, 9 बच्चे, उनके इलाज के लिए तमाम जितने भी उपचार में खर्चा आएगा, इन सभी खर्चों का वहन मध्य प्रदेश शासन के द्वारा उठाई जाएगी। चाहे वो बच्चे कहीं भी भर्ती हो, सरकारी अस्पताल में हो या प्राइवेट अस्पताल में हो, उनका उपचार अच्छे से हो, इसके लिए मध्य प्रदेश शासन की तरफ से ऐलान किया गया है कि ये खर्चा मध्य प्रदेश सरकार उठाएगी। इलाज की समुचित व्यवस्था के लिए अधिकारियों, डॉक्टरों को निर्देश दिया गया है और अभी तक एक्शन पर एक्शन लगातार हो रहा है, क्योंकि 20 बच्चों की जान अभी देर शाम हमने खबर पड़ी कि एक और बच्चे की जान चली गई है और इसमें कुल मिलाकर के आधिकारिक तौर पर जो संख्या सामने आई है वो 20 बच्चों की जान, अब तक 20 मासूमों की जान इस कप सिरप ने ले ली है। और ऐसे में मुख्यमंत्री ने इस मामले में संज्ञान लिया है। मुख्यमंत्री द्वारा लगातार इसमें अधिकारियों को निर्देश दिए जा रहे हैं और देखिए किस तरह से पीड़ित परिवार से मुख्यमंत्री ने मुलाकात भी की है। इसी मुद्दे पर आज चर्चा करेंगे। हमारे साथ कुछ मेहमान जुड़ रहे हैं, आइए आपको परिचय करा देते हैं मेहमानों से। बत्सला मूर्ति जी हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता जुड़ रही हैं। अभिमन्यु मिश्रा जी कांग्रेस पार्टी से जुड़ रहे हैं। अभिमन्यु मिश्रा जी आपका स्वागत है। बत्सला मूर्ति जी आपका स्वागत है इंडिया न्यूज पर। सबसे पहले बत्सला मूर्ति जी आपके पास ही आऊंगा। बत्सला मूर्ति जी, मुख्यमंत्री इस बीच संज्ञान ले रहे हैं, लगातार पहुंच रहे हैं और पीड़ित परिजनों से आश्वासन दे रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी इसमें भी कह रही है कि अभी तक कोई ठोस एक्शन नहीं लिया गया है जो लेना चाहिए था। बत्सला मूर्ति जी, आवाज मिल पा रही है क्या आपको? बत्सला मूर्ति जी तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। अभिमन्यु जी के पास चलेंगे। अभिमन्यु मिश्रा जी, आपको आवाज मिल पा रही है सर? मैं योगेश गुप्ता हूं। अगर आप मुझे बत्सला मूर्ति संबोधित कर रहे हैं तो शायद त्रुटि सुधार करें। कीर्तिमान, ठीक है, ठीक है। योगेश जी आपके पास ही आऊंगा। योगेश जी, मैं कहूंगा पीसीआर से ये त्रुटि सुधार किया जाए। योगेश जी हमारे साथ हैं, भारतीय जनता पार्टी प्रवक्ता। योगेश जी, कांग्रेस पार्टी कह रही है योगेश जी कि देखिए तमाम जो एक्शन लिया जाना चाहिए था, पहले भी जो एक्शन लिया जाना चाहिए था सरकार द्वारा, वो एक्शन नहीं लिया गया, जिसके वजह से ये त्रासदी हुई है और अब मुख्यमंत्री एक्शन में आए हैं। देर आए हैं, बहुत देर आए हैं और इतनी देर आए हैं कि 20 बच्चों की जान चली गई है, ये कांग्रेस पार्टी कह रही है। नहीं, देखिए कीर्तिमान जी,
हादसा बेहद दुखद है। विगत 3 दिनों से इस विषय पर कमोवेश हर चैनल पर काफी कुछ कहा जा चुका है, सुना जा चुका है। क्योंकि ये कंपनी तमिलनाडु की श्री सन फार्मास्यूटिकल कांचीपुरम स्थित कंपनी थी जी। तो सर्वप्रथम दृष्टया जांच रिपोर्ट वहां से आनी थी। जैसे ही वहां से जांच रिपोर्ट मध्य प्रदेश सरकार को मिली, तत्काल प्रभाव से इस सीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के अन्य प्रोडक्ट और कोल्ड ड्रिंक सिरप को बैन किया गया। जिम्मेदारों पर जवाबदेही सुनिश्चित की गई, कार्रवाई सुनिश्चित की गई। माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी प्रदेश के बाहर प्रवास पे थे, असम के दौरे पे थे, उद्योगपतियों से 1-to-1 चर्चा में थे। और जैसे ही वो असम के दौरे से वापस लौटे, एक संवेदनशील मुख्यमंत्री होने के नाते उन्होंने सर्वप्रथम डायरेक्ट एयरपोर्ट से छिंदवाड़ा पहुंचकर पीड़ितों के साथ अपनी संवेदनाएं व्यक्त करी, उनके परिजनों को ढांढस बंधाया। और जो भी अधिकारी थे, जैसा कि प्रमुख समाचार पत्रों में भी छपा है, 4 बड़े अधिकारी और 2-3 छोटे अधिकारियों को सस्पेंड किया गया है। कुछ अधिकारियों को इधर से उधर किया गया है। और घटनाक्रम तो दुखद है कीर्तिमान जी, लेकिन अब सरकार यथासंभव प्रयास में है कि जो हमारे बच्चे संघर्ष कर रहे हैं, उनके समुचित इलाज की व्यवस्था मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा की जा रही है। 3 सदस्यीय दल भी गठित किया गया है, जिसमें एक प्रभारी चिकित्सा अधिकारी है, जिसको डायरेक्ट दिशा निर्देश जारी किए गए हैं कि आप पल पल की अपडेट लेते रहें और उनके ट्रीटमेंट पर पूरी निगाह बनाकर रखें। तो प्रयास तो यही है कि अब जो संघर्षरत बच्चे हैं, उनको हम जीवन वापस लेकर आए, उनको वापस जीवन में, और इस प्रकार की घटना की पुनरावृत्ति ना हो, इसलिए 2000 से ज्यादा मेडिकल शॉप्स पर छापे भी मारे गए हैं। और जो केंद्र की गाइडलाइन के अनुरूप 4 साल तक के बच्चों को कॉम्बिनेशन ड्रग नहीं दी जानी चाहिए, उसके लिए भी स्पष्ट दिशा निर्देश जारी किए गए। तो समुचित कार्रवाई के साथ साथ पूरी संवेदनशीलता के साथ डॉक्टर मोहन यादव की सरकार कार्रवाई सुनिश्चित भी कर रही है और परिजनों के प्रति पूरी तरह से चिंतित है। ठीक है योगेश जी। अभिमन्यु की बात चलते हैं। मन्यु जी, बीजेपी कह रही है अब पूरी संवेदनशीलता के साथ हमने कार्रवाई की है, और मुख्यमंत्री तो इतने त्वरित गति से निर्देश दिए हैं और लगातार अधिकारियों को लगाया गया है, एसआईटी गठित की है, समिति गठित की गई है, जांच दल गठित की गई है और इस तरह की कार्रवाई की है। फिर अभी कांग्रेस पार्टी क्यों कह रही है कि सरकार बहुत देर से आई है और फेल है सरकार? अभिमन्यु जी, आवाज मिल पा रही है आपको? अभिमन्यु जी तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है, तकनीकी खामियों की वजह से दुरुस्त करवाएंगे, पीसीआर टीम से कहूंगा। योगेश जी के पास चलूंगा। योगेश जी, देखिए, कांग्रेस पार्टी जिनका खुद का इतिहास 10,000 मौतों के सौदागर वॉरेन एंडरसन को तत्कालीन मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह जी स्वयं एयरपोर्ट तक छोड़कर आए थे, और कहने का तात्पर्य भगा के आए। तो ऐसी कांग्रेस पार्टी से नैतिकता की बातें सुनना या संवेदनशीलता की बातें करना शोभा नहीं देता है। इनका इतिहास काले पन्नों से भरा पड़ा। वही दूसरी तरफ एक सवाल इसमें योगेश जी ये भी उठ रहा है, निश्चित रूप से राजनीति का विषय नहीं है, दुखद घटनाक्रम है। अगर कांग्रेस पार्टी अपनी योगेश जी, इसमें अब एमटीए सामने आ गई है, एमटीए सामने आ गई है, डॉक्टर एसोसिएशन अब सड़कों पर आ गई है और कह रही है कि डॉक्टरों की क्या गलती है इसमें, जो इसमें मैन्युफैक्चरर हैं और जो इसमें ड्रग कंट्रोलर है उनकी जिम्मेदारी है और उनकी गलती है, उन पर क्यों नहीं कार्रवाई की जा रही है? डॉक्टरों पर कार्रवाई की गई, प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया गया। देखिए, डिप्टी ड्रग कंट्रोलर शोभित कोस्टा को सस्पेंड किया गया, ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को सस्पेंड किया गया, ड्रग इंस्पेक्टर शरद जैन, गौरव शर्मा, इन्हें भी सस्पेंड किया गया है। तो ऐसा नहीं है कि जिम्मेदार अधिकारियों को बचाया गया है या उनको संरक्षण दिया गया है, उन पर कड़ी कार्रवाई की गई है। और जो डॉक्टर प्रवीण जैन है, जिसके बारे में ये बात निकल कर आई है कि उनके भतीजे राजेश के माध्यम से मेडिकल स्टोर संचालित था और 1-2 बच्चों में रिएक्शन के बावजूद भी वो लगातार उस सिरप को लिखते रहे, इसीलिए उनके खिलाफ एफआईआर और कार्रवाई सुनिश्चित की। ठीक है, परासिया के विधायक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सुहन वाल्मीकि जी। सुहन वाल्मीकि जी, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर। सुहन वाल्मीकि जी, बीजेपी कह रही है
कि हमने त्वरित रूप से इसमें निर्देश दिया है और देखिए कई जो ड्रग कंट्रोलर से लेकर के तमाम ऐसे लोग हैं जो जिम्मेदार इसमें, उनको सस्पेंड किया गया है, फिर कांग्रेस पार्टी क्यों कह रही है कि भाई कोई कार्रवाई नहीं हुई है? हेलो, मेरी आवाज आ रही है? जी जी, बोलिए सोन जी। ये त्वरित कार्रवाई की जो बात हो रही है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पिछले 1.5 महीने से लगातार ये मामला चल रहा है। हाँ 18 जी, आ रही है सोहन जी, आवाज आ रही है? कार्रवाई कर दी है जी। एक बच्चे का जब देहांत हुआ था सर्दी जुकाम के बाद में, जब उसकी किडनी फेल हुई थी, तभी मैंने कलेक्टर को पत्र लिखा और सीएमएचओ को उससे बात किया कि इसमें तत्काल कार्रवाई की जाए ताकि हमको ये पता चल सके कि ये ऐसी परिस्थिति क्यों बनी। शासन ने बहुत कैजुअल लिया, बहुत आसानी से लिया, कोई मेरी बात का ध्यान नहीं दिया। 3 मौतें हुई सीक्वेंस में, लगातार फिर चालू हुई मौतों का दौर। 3 मौत होने के बाद मैंने सीएम को पत्र लिखा, मैंने स्वास्थ्य मंत्री को पत्र लिखा, पीएस को पत्र लिखा, फिर कलेक्टर को पत्र लिखा कि जो बच्चों का देहांत हो रहा है इसको सूक्ष्म रूप से जांच करी जाए। और जांच करने में मेरा इसमें यह भी सुझाव था कि इन बच्चों का पोस्टमार्टम भी कराया जाए, मगर उस समय पोस्टमार्टम नहीं कराया गया। पोस्टमार्टम कराते हुए हो सकता था कुछ चीजें तुरंत हमारे सामने आ सकती थी 2, 4, 5, 10 दिन के अंदर में, मगर वो नहीं हुआ। आईसीएमआर की टीम आई, दिल्ली से टीम आई। अब मुझे बताइए, ये 1 महीने बाद ये रिपोर्ट प्रस्तुत कर रहे हैं कि ये 2 सिरप के कारण ये स्थिति बनी। और जब 6 मौत हो गई तो 6 मौत होने के बाद में मैंने प्रशासन को ध्यान दिलाने के लिए अम्बेडकर जी की मूर्ति के नीचे मेरे कार्यकर्ताओं के साथ बैठा कि शासन प्रशासन जाग जाए। उसके बाद कलेक्टर ने, जिले में ये नहीं चलेगा। उसके बाद स्वास्थ्य मंत्री जी का बयान आ जाता है कि इस सिरप से कोई हानि नहीं हुई, कोई नुकसान नहीं हुआ, इस सिरप को क्लीन चिट दे दी गई, कंपनी को क्लीन चिट दे दी गई। ये स्वास्थ्य मंत्री, उनकी अपनी जवाबदारी नहीं है। और फिर लगातार ये जो कार्रवाई, जो मौतों का सिलसिला है वो जारी रहा। 12 मौतें पहले हुई, फिर 13 हुई, 14 हुई, आज 18 मौतें हो गई। अब ये जो त्वरित कार्रवाई कर रहे हैं, आप मुझे अपडेट कर दूं, 20 बच्चों की जान चली गई। ये 2 बच्चे और बाहर के बैतूल के हैं जी। छिंदवाड़ा में 17, मेरे छिंदवाड़ा, एक तामिया का भी है जो नारदे विधानसभा का। तो ये अब मजा बताइए 33 दिन बाद, लास्ट आखिरी 33 दिन बाद मुख्यमंत्री यहां पर आए, और वो भी इसलिए आए कि हमारे पीसीसी अध्यक्ष का कार्यक्रम बन गया जीतू पटवारी जी का, उनको जानकारी मिली तो उन्होंने कहा कि मुझे भी चलना चाहिए, इसलिए वो मजबूरी में यहां पर आए। ये तो 33 दिन हो गए। क्या सरकार की जवाबदारी नहीं है? क्या उनकी नैतिकता नहीं है कि इतने घटनाक्रम हुए हैं उसके बाद हम कुछ कार्रवाई करें? और ये अलग अलग बयान दे रहे हैं, कलेक्टर सिरप को बैन कर रहे हैं, स्वास्थ्य मंत्री क्लीन चिट दे रहे हैं कंपनी को। तो ये स्पष्ट होता है कि सरकार की कोई गंभीरता नहीं है। और जो सारी स्थिति बनी है, ये जो अमानक दवाइयां हमारे प्रदेश के अंदर में आई है, ये चाहे वो ड्रग कंट्रोल की बात करें, चाहे हम किसी की बात करें, वो एक अलग विषय है कि हम किसको सस्पेंड कर रहे हैं, किस पे कार्रवाई कर रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री की नैतिकता नहीं कि स्वास्थ्य मंत्री जी अपना इस्तीफा दे दें। इतनी नैतिकता होनी चाहिए। 20 बच्चों की मौत हुई है प्रदेश के अंदर में, बीजेपी का जवाब देते क्यों नहीं? ठीक है, जवाब ले लेते हैं। ठीक है, जवाब ले लेते हैं। योगेश जी, क्या स्वास्थ्य मंत्री की नैतिकता पूछ रहे हैं? विधायक जी पूछ रहे हैं कि स्वास्थ्य मंत्री नैतिकता के हिसाब से इस्तीफा देंगे, क्योंकि 1.5 महीने पहले मैंने चेताया था। सोहन वाल्मीकि जी, कीर्तिमान जी, नैतिकता की बातें उन लोगों को करना चाहिए जो नैतिकता को अपनाते हैं, जिनका नैतिक पतन हो चुका है। कहने का तात्पर्य थोड़ा सा विषय अंतर होगा कि उमंग सिंघार जी जो यौन शोषण दुष्कर्म के आरोपी हैं और वो नेता प्रतिपक्ष जैसे संवैधानिक पद पर विराजे हुए हैं, क्या नैतिकता नहीं कहते उमंग सिंघार? उमंग सिंघार जानकारी है, उन्हीं की वाइफ ने दोबारा बात दायर किया है और ना आपको जानकारी नहीं है। आप जानकारी नहीं, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर उठा के देख लीजिए। नहीं, बिल्कुल नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने उसको फिर से लिया है, याचिका सुनवाई में लिया है। और अगर उमंग सिंघार के अलावा दूसरे हेमंत कठारे, जिनके ऊपर भी यौन शोषण के आरोप, वो भी उपनेता जैसे प्रतिपक्ष पद पर बैठे हुए हैं, तो नैतिकता की बातें अभी मुद्दे पर आप बात कीजिए योगेश जी। ये यौन शोषण मुद्दे वाली बात नहीं है, ये अभी मुद्दे बात कीजिए। सोहन जी कह रहे हैं कि 1.5 महीने पहले मैंने चेतावनी दी थी और धरना प्रदर्शन भी किया था,
बावजूद इसके मैं उसी स्वास्थ्य पर आ मंत्री रहा का ऐसा बयान आया और उसके बाद भी मैं कोई उसी कार्रवाई पर आ नहीं रहा की गई। मैं उसी पर आ रहा हूं। कीर्तिमान जी, देखिए कितना आश्चर्य का विषय है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी जी पीड़ितों से मिलने जाते हैं, मगर छिंदवाड़ा के सर्वे सर्वा पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी कहाँ हैं, नकुलनाथ जी कहाँ हैं? इन लोगों का क्या बयान आपने 3 दिन में कोई बयान सुना? इवन जो डॉक्टर कमलनाथ जी ने तो कहा था, कमलनाथ जी का ट्वीट भी सोशल मीडिया पर आया था। कमलनाथ जी का ट्वीट, कमलनाथ जी का ट्वीट, योगेश जी, योगेश जी, एक मिनट, एक मिनट, योगेश जी, एक मिनट। कमलनाथ जी का ट्वीट भी आया था, कमलनाथ जी का ट्वीट आया था, उसमें उन्होंने कहा था कि कांग्रेस पार्टी बच्चों के साथ है, खड़ी है, परिजनों के साथ खड़ी है और अंतिम दम तक हम खड़े रहेंगे और जब तक जरूरत पड़ेगी तब तक हम खड़े रहेंगे। जी कीर्तिमान जी, कमलनाथ जी छिंदवाड़ा के घटनाक्रम में छिंदवाड़ा के सरकार अपनी जवाबदारी देना कमलनाथ जी कहाँ खड़े हैं? के ऊपर उसको बात टालने से क्या फायदा होगा? योगेश जी, सरकार आपकी है, योगेश जी, सरकार आपकी है, कमलनाथ जी खड़े होकर के क्या करेंगे? सरकार में आप बैठे हो। अरे सरकार में आप बैठे हैं योगेश जी, योगेश जी, सरकार में आप बैठे, कमलनाथ जी, जीतू पटवारी खड़े होकर क्या कहेंगे? वो तो विरोध कर सकते हैं ना इसका। कमलनाथ जी का दायित्व नहीं था क्या कमलनाथ जी का नेतृत्व? अब सोहन जी कह रहे हैं, इस बीच में सोहन जी कह रहे हैं, योगेश जी, सोहन जी कह रहे हैं कि मैंने ही विरोध किया था। अब मैंने विरोध किया था तो उस पर भी कार्रवाई नहीं हुई। अब जीतू पटवारी, कमलनाथ, दिग्विजय सिंह, ये लोग विरोध में है, सिर्फ विरोध कर सकते हैं। कार्रवाई क्या हुई है ये आपको तय करना है। कमलनाथ जी छिंदवाड़ा में होकर उन संवेदना व्यक्त करने नहीं जा सकते क्या? बात कर रहे हैं ये क्या बात कर रहे हैं? कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी 20 बच्चों की मौत हो गई मध्य प्रदेश के अंदर पर कमलनाथ जी को दुआई दे रहे हैं। साथ तो जा सकते हैं। शर्म करो, शर्म करो। योगेश जी, ये योगेश जी, ये कोई लॉजिक नहीं हुआ योगेश जी। इस तरीके से सरकार में, तो वो भी सरकार में वो लोग संवेदना प्रकट कर रहे हैं, वो लोग प्रकट भी कर रहे हैं, विरोध भी कर रहे हैं, लेकिन आप इस बात को ऐसे नहीं घुमा सकते हैं योगेश जी। देखिए बात सुनिए, सब है मेरे पास बोलने के लिए। बताइए। प्रदेश के जवाबदारी से मुख्यमंत्री, जवाबदारी सुनिश्चित की गई है, मध्य प्रदेश सरकार को शर्म आना चाहिए। अभी सुनिश्चित की गई है ना, सवाल ये है ना योगेश जी की पहले क्यों नहीं सुनिश्चित की गई है? अब सोहन जी कह रहे हैं कि मैंने ही 1.5 महीने पहले विरोध प्रदर्शन किया था इस बाबत। अब देखिए वही बात हो गई ना कि उमंग सिंघार तो अभी भी बने हुए हैं ना नेता प्रतिपक्ष। फिर वही बात, 2 साल पुराना 3 साल पुराना प्रकरण है। फिर वही बात, कांग्रेस पार्टी ने उस पर कार्रवाई करी। आप डिरेल कर रहे हैं, आप पूरे टॉपिक को डिरेल कर रहे हैं। बात हो रही है कार्रवाई की, आप उमंग सिंघार, कमलनाथ, दिग्विजय सिंह के विरोध की बात कर रहे हैं। ये लोग विरोध करेंगे, ये लोग विपक्ष में तो विरोध ही करेंगे ना, इनका काम ही विरोध करना है। कहाँ विरोध किया कमलनाथ जी? अरे कमलनाथ जी की बात छोड़ो, उनकी माला जपना बंद करो। अच्छा, नहीं विरोध करेंगे, अगर नहीं विरोध करेंगे तो आप कार्रवाई नहीं करेंगे। देश के पूर्व मुख्यमंत्री, ये कोई लॉजिक मंत्री रह चुके हैं, योगेश जी, उनका नैतिक दायित्व बनता है परिजनों के साथ। एक मिनट योगेश जी, बात सुनिएगा। ये विपक्ष में लोग हैं, अगर ये विरोध कर रहे हैं तो आपकी सरकार पर उंगली उठ रही है ना साहब। हमारी सरकार के मुखिया गए ना वहाँ डायरेक्ट एयरपोर्ट 33 दिन बाद, जब डॉक्टर मोहन यादव वहाँ जा सकते कह रहे हैं 33 दिन बाद, पूर्व मुख्यमंत्री क्यों नहीं गए? 33 दिन बाद कह रहे हैं। अरे पूर्व मुख्यमंत्री जो 3 दिन में भी नहीं गए। अरे यार हद हो गई। गजब बात कर रहे हैं योगेश जी, सोहन जी। गजब बात क्या मतलब? हम तो अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, संवेदना प्रकट करने से इस मामले को आप छिपा नहीं सकते हैं। कांग्रेस पार्टी संवेदना प्रकट कर रही है, विरोध प्रकट कर रही है, विरोध प्रकट कर, लेकिन सवाल पूछ रही है। कांग्रेस पार्टी का तो काम ही है विपक्ष में सवाल, विपक्षी तो पूछेगा, बिल्कुल पूछना चाहिए, लेकिन जिम्मेदार विपक्ष की भूमिका में कांग्रेस कब आएगी? सोहन जी, सकारात्मक विपक्ष की भूमिका में कब आएगी कांग्रेस? आप मौतों पर राजनीति करते हो, दुखद घटनाक्रम पर राजनीति ठीक है, आप मुद्दे को डिरेल कर रहे हैं। नहीं योगेश जी, ये मुद्दे को डिरेल करना हो गया। सोहन जी, कैसे डिरेल करना हो गया? आप बात कर रहे हैं नोटबंदी और तमाम चीजों की बात कर रहे हैं, बात हो रही है यहाँ पर 20 बच्चों की जान गई है। नोटबंदी तो बोला सोहन जी, देखिए मैं इनको बता देता हूँ, 20 मौत होने के बाद भी ये जवाबदारी नहीं फिक्स कर रहे हैं अपने आप की। हम बारे पे आरोप लगा रहे हैं। हमने समय पे बात उठाया, समय पे सरकार को ध्यान दिलाया, मुख्यमंत्री को पत्र लिखा, स्वास्थ्य मंत्री को पत्र लिखा, कलेक्टर को लिखा, क्यों नहीं कार्रवाई की गई? आप एक भी पत्र की प्रतिलिपि लेके बैठे हैं? आप एक भी पत्र की प्रतिलिपि लेके बैठे हैं? दिखाइए। मैं आपको प्रमाण दे दूंगा। कॉपीराइट कहाँ है प्रमाण? जीतू पटवारी, अभी तो आपने ही कहा कि कमलनाथ जी का एक भी इसमें संदेश नहीं आया, जबकि मैं कह रहा हूँ कमलनाथ के ऑफिस की तरफ से संदेश प्रकट किया गया था सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर। क्या आप मांग रहे हैं? पत्र की प्रतिलिपि लेके सोहन जी,
आप पहुंचाते आपकी सोहन बात वाल्मीकि। justify की जाती। सोहन वाल्मीकि। Justified होती आपकी बात। कार्यकर्ताओं को मैं दे दूं। ठीक है, आप सुन तो सब कह लीजिए रहे। सोहन वाल्मीकि जी। सांसद ने चिट्ठी लिखा, छिंदवाड़ा के सांसद ने। सोहन वाल्मीकि जी, लास्ट देखिए, कमेंट। मैं आपसे कह रहा हूं कि मैं लगातार इसमें पूरी कार्रवाई मैं कल नागपुर गया था। हाँ। कल नागपुर गया था मैं, 6 बच्चे, हमारे पीसीसी अध्यक्ष जी मेरे साथ गए थे। हम्म। 6 बच्चे वेंटिलेटर में पड़े हुए हैं, जिसमें 4 बच्चों की हालत बहुत गंभीर है। हाँ। आज सुबह एक बच्चा जो है पवार, दुष्यंत पवार उसका नाम है, रिधोरा का, मेरे गांव का, सुबह उसकी डेथ हो गई। देख के आया कल मैंने, आज उसकी सुबह डेथ हो गई, आज उसकी खबर आ गई। दूसरा मैं ये कह रहा था, मैं बार बार मुख्यमंत्री जी को कहा कि इन जो बच्चे बीमार पड़े हुए हैं इनको एयर एम्बुलेंस से आप दिल्ली एम्स में शिफ्ट करिए। क्यों नहीं शिफ्ट किया गया? क्यों नागपुर में मरने के लिए छोड़ा जा रहा है इन लोगों को? आज तक कोई आर्थिक मदद नहीं मिल पाई। जो 4 लाख की बात कर रहे हैं, अभी उनके बैंक में अकाउंट में पैसा नहीं आया जिन बच्चे मरे हैं, और जो बच्चे इलाज करा रहे हैं, जो फिर उनके झूठ परिजन बोल रहे हैं भटक आप। फिर झूठ बोल ठीक है, रहे हमारे हैं पास आप। समय कमी है, फालतू बात कर हमारे रहे पास हैं। समय कमी है, 4 लाख हमारे रुपए पास के समय बच्चों कमी के है। नहीं मालूम योगेश जी, इनको। आपका सरकार आपका की बहुत यूनिवर्सिटी शुक्रिया में इंडिया न्यूज पर अपनी बात इतनी रखने के लिए। मालूम इस इनको। मुद्दे पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, लेकिन 20 बच्चों की जान गई है, इस पर सरकार अब एक्शन में आई है। लेकिन कांग्रेस पार्टी आरोप लगा रही है कि पहले ही एक्शन ले लेने चाहिए थी मोहन सरकार को। लेकिन अब कांग्रेस पार्टी की का ये बयान जो है इस वक्त सोशल मीडिया पर भी है, और ऐसे में बीजेपी कह रही है कि हमने एक्शन लिया है और तमाम जो जिम्मेदार हैं उसको सस्पेंड भी किया गया, इन दवाइयों को बैन भी किया जा रहा है। चलिए, फिलहाल के लिए बड़ी बहस में बस इतना ही। खबरें लगातार जारी है, देखते रहिए इंडिया न्यूज।